पर इतना ज़्यादा थकान हो रहा है कि मुझे चला नहीं जा रहा है। बहुत धीरे धीरे करके जा रहे हैं। हो। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग आप सबको। आप लोग भी बहुत बढ़िया मस्त और स्वस्थ होंगे और मैं तो बता दूँ बहुत बुरा हाल हूँ। और अभी का टाइम क्या हो रहा है बता दूँ, 9 बज रहा है और हम भी शूट कर रही है क्योंकि ना मुझे बहुत ज़्यादा फीवर हो गया। सुबह से खांसी, जुकाम, सर्दी, बुखार, उतने ही कान में ऑपरेशन हुआ है उसका भी दर्द, सबका परेशान हो गए हम तो पता नहीं। और जैसे जैसे खांसी हो रहा है ना, फेफड़ा छाती में भी बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है। और क्या ही बताएं, मेरा तो गला एकदम बैठ गया है। दोस्तों मैं क्या ही बताऊँ आप लोग को, बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो रहा है। खांसी, जुकाम, बुखार, एकदम यहाँ पे दर्द कर रहा है, पता नहीं क्या करें। अभी हम ब्रेड खा रहे हैं, दवाई खाना है इसलिए। चलिए आप लोग बने रहिए, हम नाश्ता करेंगे फिर मिलेंगे आप लोगों से। नाश्ता तो हम कर ले रहे खत्म। आप जी डॉक्टर के पास जा रहे हैं। कल गए थे, बैठा ही नहीं था, आज चल रहे देख के। मेरा खांसी जुकाम कम ही नहीं हो रहा, आज तेरे में एकदम ताकत भी नहीं लगती। मेरा गला इतना बैठ गया है कि क्या ही करता है नहीं। चला ही नहीं जा रहा, धीरे धीरे करके हम जाएंगे फिर आएंगे। अभी उठे हैं, दिन भर जो है कोई भी काम नहीं कर पा रहे किसी की। थोड़ा सा बर्तन समेटना था ना, अभी सब और एकदम बहुत तबीयत खराब।
गाइस हम दवाई ले लिए हैं, ये रही होम्योपैथी। कितना दवाई खा रहे पर भी ठीक नहीं हो रहा है, क्या करें कुछ समझ में नहीं आ रहा है। देखते हैं अब कब तक ठीक होगा। मुझे बहुत ज़्यादा फीवर है, सुबह बता दे 100.10 था, फिर डोलू खाए बुखार का, फिर थोड़ा कम हुआ। उसके बाद दोपहर में थर्मामीटर लगाए थे तो 100.2 था, अभी तो नहीं लगाए हैं। घर जा रहे हैं पर इतना ज़्यादा थकान हो रहा है कि मुझे चला नहीं जा रहा है, बहुत धीरे धीरे करके जा रहे हैं। हो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। खांसी नहीं होता, बुखार होता तो चलता, पर ना ये रहा क्या बोलते हैं, खांसी भी और बुखार भी। और आप लोगों को तो पता है ये इधर का ये ऑपरेशन हुआ है ना, खांसी होता है ना तो इधर का एकदम दर्द करता है, इसके वजह से हम थक गए और कब पहुँचेंगे घर। थोड़ा सा ही दूर था, फिर भी से चला नहीं जा रहा है। हमारे घर के सब कोई ठीक है, बस स्वामी केवल बीमार है। माय गॉड, अब हम घर भी पहुंच गए। आज का वीडियो हम यहीं तक एंड करते हैं, और आप लोग को पसंद आया होगा तो प्यारा सा लाइक और कमेंट और शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।